ये सड़क बुरी तरह टूट चुकी है। गाड़ियां लड़खड़ाती हुई बड़ी मुश्किल से गुजरती हैं, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता। तभी एक बंदर आता है, हाथ में सफेद कपड़ा और फूलों की माला लेकर, और पूरे सम्मान के साथ गड्ढे के ऊपर कपड़ा बिछाकर उस पर फूलों की माला रख देता है, जैसे मानो टूटी सड़क के दर्द को महसूस कर रहा हो। इतने में पुलिस अपनी बाइक से वहां पहुंचता है और यह नजारा देखता है। बंदर अब बाल्टी से रेत और सीमेंट डालकर गड्ढा भरना शुरू करता है। पूरी मेहनत और लगन से वह गड्ढे को बराबर करता है। बंदर सीमेंट को अच्छे से फैलाता है और ईंट से उसे सुंदर फिनिशिंग देता है। आखिर में बंदर और पुलिस वाला मिलकर उस जगह को फूलों से सजाते हैं। टूटे रास्ते की जगह अब एक साफ और सुंदर सड़क बन जाती है। अब गाड़ियां बिना डरे आसानी से गुजरती हैं। दोस्तों, आप कुछ नहीं कर सकते तो इस बंदर के लिए एक लाइक